ये व्हाइट टर्न है, एक ऐसा पक्षी जो कभी भी घोंसला नहीं बनाता। जहां भी जगह मिले, पेड़ की शाखा, दीवार का कोना या कोई भी छोटी जगह, बस वहां अंडा दे देता है। अंडा गिर भी जाए, कोई बात नहीं, फिर से अंडा दे देता है। व्हाइट टर्न का ये तरीका इसलिए है क्योंकि ये छोटे छोटे समुद्री द्वीपों पर रहते हैं जहां संसाधन कम है। अंडा देने के बाद चूजा निकलता है और अपनी नुकीली पंजों से शाखा पकड़कर 2-2.5 महीने तक वहीं रहता है। धीरे धीरे उसके पंख बढ़ते हैं और फिर वो स्वतंत्र रूप से उड़ने लगता है। साल में ये 2 चूजों को सफलता से पाल लेता है और इसी वजह से अभी भी ये पक्षी विलुप्त नहीं हुआ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिए।